Hello dear students, welcome to my video lecture. In today's video lecture, we are going to solve simultaneous equation with the help of iterative method. So, as earlier you have studied several methods to solve simultaneous equation, but those methods were not iterative methods. So, आज के लेक्चर में हम iterative methods सीखने जा रहे हैं. So, there are two methods, iterative methods. Actually, there are three methods. Which are used to solve simultaneous equation, namely Gauss-Seidel method, then second is relaxation method, and third is Crouch method. But as per your mechanical branch is concerned, Crouch method is not included in your syllabus. That's why in my video lecture I will cover only two methods, that is Gauss-Seidel method and relaxation method. So in today's video lecture I will explain Gauss-Seidel method. So let us see the working procedure, and remember these are iterative methods. Iterative method means we perform iterations to obtain approximate solution. Okay, so in very first step we write given system of equation in diagonal form. So system should be diagonal. Now what is mean by diagonal form or diagonal system? So diagonal system kise kehte hain? So the system in which leading diagonal elements must be larger than remaining two elements. For example, ab leading elements, jo leading diagonal elements hai wo largest hone chahiye. That means what? So let us see. Suppose we have these three diagonal system. अब ये system diagonally means what? In first equation. So in first equation, coefficient of x is larger. That is, x का coefficient क्या है first equation में? A1 है. So in first equation, coefficient of A1 must be largest than that of B1 and C1. ठीक है? और actually this A1 is greater than sum of B1 and C1. This is actual condition. B1 और C1 की जो addition आती है उससे greater होना चाहिए x का coefficient. अब अगर आप second equation की बात करते हैं, तो second equation में जो y का coefficient है B2, that must be larger than A2 and C2. And then अपने third equation हम diagonal system देखते हैं. हम आपने diagonal matrix भी पढ़ा है. Diagonal system is what? अगर फर्स्ट रो आप कंसर्न करते हैं तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम का जो एलिमेंट आता है वो रहता है डायगोनल एलिमेंट्स. वैसे सेकंड रो सेकंड कॉलम का जो इंटरसेक्शन होता है दैट इज योर सेकंड डायगोनल एलिमेंट्स. एंड देन थर्ड रो की अगर बात करें तो थर्ड रो और थर्ड कॉलम का जो इंटरसेक्शन रहता है दैट इज द डायगोनल एलिमेंट. सो अगर आप इस सिस्टम की बात करें तो डायगोनल एलिमेंट्स कौन से है? ए वन, देन बी टू एंड देन C2. So this diagonal element must be greater in respective equation. So जैसे कि C3 की बात करें तो coefficient of C3, sorry coefficient of Z, that is C3, must be greater than A3 and B3. Okay. So in this way, अगर given system diagonal नहीं है तो सबसे पहले आपको equations को interchange करना होगा. फर्स्ट इक्वेशन में एक्स का कोएफिशिएंट बड़ा होना चाहिए, सेकंड इक्वेशन में वाई का कोएफिशिएंट बड़ा होना चाहिए, एंड एट ऑफ इन थर्ड इक्वेशन कोएफिशिएंट ऑफ जेड शुड बी ग्रेटर. ठीक है, अगर ओरिजिनली आपको सिस्टम डायगोनल फॉर्म में दी हुई है तो कुछ भी करने की जरूरत नहीं है. बट अगर सिस्टम डायगोनल नहीं है तो क्या करना है? वी इंटरचेंज इक्वेशंस सो दैट वी गेट डायगोनल सिस्टम. ओके, आई होप आपको डायगोनल सिस्टम का मीनिंग समझ में आया होगा. एंड रिमेंबर दिस मेथड गिव्स अस, मतलब आपको अगर मोर एप्रोप्रिएट सॉल्यूशन चाहिए तो आपको सिस्टम डायगोनल फॉर्म में लिखनी ही होगी. मैंने यहाँ पर नोट में भी मेंशन करके रखा है कि सिस्टम शुड बी रिटन इन डायगोनल फॉर्म. अगर आप डायगोनल फॉर्म में नहीं लिखते हैं देन यू विल गेट रॉन्ग सॉल्यूशन. सॉल्यूशन रॉन्ग होने के चांसेस ज्यादा रहेंगे. Okay, so remember this is very very important step. So in first step we write given system in diagonal form. Okay, afterwards क्या करना है? हमें जो simultaneous equation से
values of x, y and z. That is our ultimate aim. Okay, अब हम क्या करेंगे? So we rearrange the first equation. देखिए first equation से हमें x की value चाहिए. We find y from second equation and we find z from third equation. Okay, so from first equation x की value हमें मिलेगी. देखिए हम a1 x को अगर as it is रखते हैं तो ये दोनों टर्म इधर शिफ्ट हो जाएगी. So we get a1 x equals to d1 minus b1 y minus c1 z. और हमें सिर्फ x चाहिए, इसलिए जो भी टर्म्स है उन्हें हम a1 से डिवाइड कर देंगे. And so that from this equation we get x equals to 1 by a1 into d1 minus b1 y minus c1 z. And we denote it equation number 1. Similarly, from equation second, y equals to 1 by b2, b2 minus a2x minus c2z. This is our equation number 2. And later from this third equation, we write z. So z is z is 1 by c3 into b3 minus a3x minus b3y. This is our equation number 3. Okay, so what we have done? So initially we write given system in diagonal form. Secondly, from this diagonal system, we write x, y and z and we give them numbering, equation number 1, 2 and 3 respectively. Afterwards, we perform iterations. But iterations perform करने के लिए, we start with y equal to 0, क्योंकि initially हम x निकालेंगे, right? So for finding value of x, we have to substitute value of y and z. So here we start with y equals to 0 and z equals to 0. अगर आप y और z की value यहाँ पर put करते हैं, then you will easily get value of x. And that's why for first iteration, तो first iteration में हम x, y, z की जो values है उन्हें denote करेंगे x1, y1, z1. अगर आप second iteration की तरफ चलेंगे तो हम denote करेंगे x2, y2, z2. अगर third iteration की तरफ जाएंगे तो x3, y3 and z3. और ये iterations हमें कब तक perform करने हैं? Till two successive iterations are equal or nearly equal. जैसे कि हमने numerical method में देखा है, न्यूटन रैक्सन मेथड, फर्स्ट पोजीशन मेथड हमने देखी है. तो हम इटरेशंस परफॉर्म करना कब स्टॉप करते हैं? व्हेनेवर वी गेट टू इक्वल वैल्यू और नियरली इक्वल वैल्यू, देन वी स्टॉप द इटरेशंस, राइट? सो हियर आल्सो वी स्टॉप आवर इटरेशंस व्हेनेवर वी गेट टू इक्वल और नियरली इक्वल सॉल्यूशंस. ओके, सो अब हम चलते हैं फर्स्ट इटरेशन की तरफ. तो फर्स्ट इटरेशन में देखिए, सबसे पहले हम y और z को 0 से रिप्लेस कर देंगे. y और z को 0 से रिप्लेस करने से आपको x1 की वैल्यू मिलेगी. ओके, सो हियर वी गेट x1. अब हाँ, ये वैल्यू हम सिर्फ इक्वेशन नंबर 1 में पुट कर रहे हैं. अब बारी आती है y की. अब y की वैल्यू निकालने के लिए हमें x और z की वैल्यू निकालनी होगी. तो जैसे कि हमने अभी अभी x की वैल्यू क्या निकाली है, x1. सो हियर वी पुट x इक्वल्स टू x1 और z की जो इनिशियल वैल्यू थी वी यूज दैट इनिशियल वैल्यू. ओके, सो पुट z इक्वल्स टू 0, x इक्वल्स टू x1 इन इक्वेशन नंबर 2, सो दैट वी गेट y1. अब देखिए हमारे पास x1 की भी वैल्यू अवेलेबल है, y1 इज आल्सो अवेलेबल. ओके, नाउ बारी आती है थर्ड इक्वेशन की. तो थर्ड इक्वेशन में अगर आप ऑब्जर्व करें तो हम x और y की वैल्यू पुट अप करेंगे. तो अपने पास ऑलरेडी x1 y1 है. सो वी पुट x इक्वल्स टू x1 एंड y इक्वल्स टू y1 इन इक्वेशन नंबर 3 एंड सो दैट वी गेट z1. ओके, सो इन दिस वे हियर वी गेट वैल्यू x1 y1 एंड z1. अब बारी आती है x2 y2 और z2 की. अब x2 y2 z2 फाइंड करने के लिए देखिए, जो प्रीवियस वैल्यूज है उनका हम अब यूज करते जाएंगे. इनिशियली सिर्फ हमने y और z की वैल्यू 0 यूज की हुई थी, अब हमें जो प्रीवियस वैल्यूज है उनका यूज करना है. सो हम बात करते हैं सेकंड इटरेशन की, दैट इज x2 y2 एंड z2. ठीक है, अब x2 फाइंड करने के लिए देखिए, सो x2 फाइंड करने के लिए वी नीड वैल्यू ऑफ y एंड z. और y एंड z की ऑलरेडी y1 एंड z1 वैल्यूज आर अवेलेबल. सो x2 फाइंड करने के लिए हम पुट करेंगे y इक्वल्स टू y1 एंड z इक्वल्स टू z1, सो दैट वी गेट x2.
y2 फाइंड करने के लिए देखिए y2 फाइंड करने के लिए हम x की और z की वैल्यू पुट अप करेंगे। तो अभी अभी हमने x की वैल्यू निकाली थी x2, सो वी पुट x equals to x2 और z equals to z1। ओके, और वैसे ही अगर आपको z3 फाइंड करना है तो z3 के लिए हमें वैल्यू लगेगी x और y की। तो अभी हमने x equals to x2 निकाला है, y equals to y2 निकाला है, so we put x equals to x2, y equals to y2 in equation number 3, so that we get value of z2. Okay, so in this way we find x2, y2 and z2. If values of x1, y1, z1 and x2, y2, z2 are same or approximately same, then we stop performing iteration. If not, again we continue this procedure. Okay, so in this way we apply this Gauss-Seidel method, and this is one of the iterative method which is used to solve simultaneous equations. I hope aapko working procedure samajh mein aayi hogi. If not, then you can watch this video carefully and try to understand the working procedure, and afterwards you can try examples of this method. Okay, now with this I take few examples of this Gauss-Seidel method. So first example is apply Gauss-Seidel method to solve this system of equation. So first of all, we write given system in diagonal form. Actually, let us check whether the given system is in diagonal form. तो हमें चेक करना होगा क्या फर्स्ट इक्वेशन में x का कोएफिशिएंट सबसे बड़ा है। आप देख सकते हैं x का कोएफिशिएंट 2, y का 3, z का 20. तो यहाँ पर z का कोएफिशिएंट सबसे बड़ा है, दैट्स व्हाई इट शुड बी थर्ड इक्वेशन। ठीक है, ये 20z वाला इक्वेशन थर्ड नंबर पर लिखेंगे हम ना। सो वी रिराइट द सिस्टम एज ए डायगोनल सिस्टम। तो फर्स्ट वाला इक्वेशन जाएगा थर्ड ऑर्डर पर, दैट इज 2x माइनस 3y प्लस 20z इक्वल्स टू 25। ओके, अब हम सेकंड इक्वेशन देखते हैं। तो सेकंड इक्वेशन में x का कोएफिशिएंट सबसे बड़ा है, सो इट मस्ट बी आवर फर्स्ट इक्वेशन। सो 20x प्लस 1 माइनस 2z इक्वल्स टू 17। अब बारी आती है थर्ड इक्वेशन की, तो इसमें y का कोएफिशिएंट सबसे बड़ा है, दैट्स व्हाई इट इज आवर सेकेंड इक्वेशन, दैट इज 3x प्लस 20y माइनस z इक्वल्स टू माइनस 8। ओके, सो इन दिस वे वी राइट गिवन सिस्टम इन डायगोनल फॉर्म। अब सेकेंड स्टेप में हम क्या करेंगे, इन सेकेंड स्टेप वी राइट x फ्रॉम इक्वेशन नंबर दिस फर्स्ट इक्वेशन, देन y फ्रॉम सेकेंड एंड z फ्रॉम थर्ड इक्वेशन। सो हियर वी गेट x इक्वल्स टू, तो यहाँ पर x की वैल्यू आएगी 1 by 20 into 17, ये टर्म है शिफ्ट हो जाती है तो माइनस y, अब ये माइनस y से अगर शिफ्ट किया तो बन जाएगा प्लस y से, एंड वी डिनोट इट इक्वेशन नंबर 1। नाउ फ्रॉम सेकेंड इक्वेशन वी राइट y, अब y आपको मिलेगा 1 by 20 into 3x, ये माइनस 18 एज इट इज रहेगा, देन माइनस 3x, अब हम माइनस z को अगर शिफ्ट करते हैं तो प्लस z, एंड वी डिनोट इट इक्वेशन नंबर 2। नाउ फ्रॉम थर्ड इक्वेशन वी राइट z, फिर से यहां पर आपको z मिलेगा 1 बाय 20 इंटू 25 एज इट इज, अब ट्वाइस x शिफ्ट हो जाएगा तो माइनस ट्वाइस x मिलेगा, माइनस 3y अगर शिफ्ट होता है तो प्लस 3y मिलेगा, राइट, एंड वी डिनोट इट इक्वेशन नंबर 3। नाउ फॉर इटरेशन वी यूज दिस थ्री इक्वेशंस। ओके, नाउ फॉर फर्स्ट इटरेशन, इटरेशन 1, सो इटरेशन 1 में हम फाइंड करेंगे x1, y1, z1। सो फॉर x1, y1, z1 वी स्टार्ट विथ y equals to 0 and z equals to 0. Okay, so put y equals to 0, z equals to 0 in equation number 1.
ये इक्वेशन नंबर वन पुट करने पर हमें x की वैल्यू मिलेगी एंड दैट इज नॉट ओनली x, ड्यू टू फर्स्ट इक्वेशन वी डिनोट इट x1, तो x1 की वैल्यू हमें मिलेगी 17/20। और अगर आप डेसिमल्स में इसकी वैल्यू निकालते हैं तो 17/20 मींस इट इज 0.85। ओके सो x1 इज 0.85। ना अब हमें क्या करना है, सेकेंड इक्वेशन यूज करना है, इसके लिए हम y की वैल्यू 0 रख देंगे और x की वैल्यू अब रख देंगे हम x1 वाली। ठीक है, नाउ पुट x इक्वल्स टू x1 दैट इज 0.85 और z पुट करेंगे 0, ये इक्वेशन नंबर 2। अब इक्वेशन 2 में पुट करने से हमें मिलेगी y, y1 की वैल्यू, सो वी गेट y1 इक्वल्स टू 1/20 इंटू -18 -3 इंटू x मतलब 0.85 प्लस 0 -3 इंटू 0.85 प्लस 0 एंड बाय परफॉर्मिंग दिस कैलकुलेशन y1 becomes, so y1 is -1.0275. Now, thirdly, we put value of x and y, तो अब हम x को replace कर देंगे x1 से and we replace y by y1. So thirdly, put x equals to x1 that is 0.85 and y equals to y1 that is -1.0275 in equation number 3. तो थर्ड इक्वेशन में पुट करने से आपको z1 की वैल्यू मिलेगी, सो z1 इज इक्वल टू 1/20 इंटू 25 -2 इंटू x1 दैट इज 0.85 प्लस 3 इंटू y दैट इज -1.0275 एंड आफ्टर कैलकुलेशन वी गेट z1 इक्वल्स टू, सो z1 की वैल्यू हमें मिलेगी 1.0108। सिमिलरली वी फाइंड वैल्यूज ऑफ x2, y2 एंड z2, बट अगर आप यही अगर रिपीटेटिवली लिखते रहेंगे तो आपको टाइम भी बहुत लगेगा, टाइम बहुत कंज्यूम होगा। सो टू सेव द टाइम वी राइट ऑल दीज थिंग्स इन टेबुलर फॉर्म, सो here I write tabular form. So we make this tabular form. So in this tabular form, here I have written x that is equation number 1, then y that is equation number 2, and this is equation number 3. और जैसे कि हमने x1 y1 की वैल्यू जो निकाली थी, तो मैंने यहाँ पर this is x1, this is y1, and this is z1. ओके अब हमें चलना है नेक्स्ट इटरेशन की तरफ, मींस हमें यहाँ की वैल्यू अब फाइंड करनी है। यहाँ पे कौन सी वैल्यू रहेगी, एक्स की वैल्यू। अब एक्स फाइंड करने के लिए आप देख सकते हैं ये वाला इक्वेशन, यहाँ पर एक्स फाइंड करने के लिए वी नीड वाई एंड जेड। तो इसके पहले आपको जो भी वाई एंड जेड की वैल्यूज मिली है, सो हियर इन दिस इक्वेशन वी पुट वाई इक्वल्स टू -1.0275, अब z की वैल्यू रख देंगे 1.0108, सो दैट दिस इज न्यू वैल्यू ऑफ x एंड दिस इज योर x2। अब वैसे भी अगर आपको y2 फाइंड करना है, तो देखिए आप y2 फाइंड करने के लिए x और z की वैल्यू जो प्रीवियस वैल्यूज है ना, हम उनको पुट करेंगे। तो इसकी प्रीवियस हमें x2 की वैल्यू मिली है और बाद में हमें z1 की वैल्यू मिली है, सो वी रिप्लेस दिस टू वैल्यूज for x and z, so this is our y2. Similarly for z2, अब z2 के लिए x और y की वैल्यू पुट करने के, तो इसके पहले हमें ये वाला y2 मिला है, this is x2, so x को रिप्लेस कर देंगे x2 से, y को रिप्लेस कर देंगे y2 से, so that will be z2. Likewise, अगर आप यहाँ पर ये वैल्यूज अगर ऑब्जर्व करते हैं, तो बेटर है कि आप
मिनिमम 3 इटरेशन परफॉर्म करें सो दैट वी कैन इजीली गेज अप्रोक्सीमेट सॉल्यूशन. सो एटलीस्ट परफॉर्म 3 इटरेशंस, मिनिमम 3 इटरेशंस आपको परफॉर्म करने चाहिए. अब हम चलते हैं थर्ड इटरेशन के लिए. फिर से x3 फाइंड करने के लिए हम y2 z2 की वैल्यू रख देंगे. y3 फाइंड करने के लिए आप x3 और z2 मतलब जो प्रीवियस दो वैल्यूज है उनको आप यहाँ पर पुट करते जाएंगे रिस्पेक्ट टू इक्वेशन. वैसे ही अगर आपको z3 फाइंड करना है तो z3 के लिए आप यहाँ पर x3 की वैल्यू रख देंगे, y3 की वैल्यू रख देंगे, सो दैट दिस इज योर z3. अब आप ऑब्जर्व कर सकते हैं ये दोनों इटरेशन. तो सेकेंड और थर्ड इटरेशन देख सकते हैं आप, यहाँ पर x2 की जो वैल्यू है इट इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल्स टू 1 एंड वैल्यू ऑफ x3 इज ऑल्सो अप्रोक्सीमेटली इक्वल्स टू 1. ओके, दैट्स व्हाई वी विल राइट अप्रोक्सीमेट सॉल्यूशन. सो अप्रोक्सीमेट सॉल्यूशन, तो यहाँ पर आपका अप्रोक्सीमेट सॉल्यूशन आएगा x इक्वल्स टू 1. Actually, it is not equals to 1, approximately equals to 1, that is, so you have to write like this. Similarly, agar aap y2, y3 observe kare, to y2 ki value is approximately equals to minus 1 and y3 is already minus 1. So, aapko yahan par y ki approximate milegi minus 1. वैसे अगर z2 z3 ऑब्जर्व करते हैं तो z2 इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल्स टू 1 एंड z3 इज ऑलरेडी 1, सो z इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल्स टू पॉजिटिव 1 एंड देयरफॉर अप्रोक्सीमेट सॉल्यूशन ऑफ गिवन सिस्टम इज x इक्वल्स टू 1, y इक्वल्स टू माइनस 1 and z equals to 1. So this is required solution. So in this way we apply Gauss Seidel method and we find solution. I hope आपको Gauss Seidel method क्या है समझ में आई होगी. So here I gave one example, you may try it for homework. Now here is the second example. Solve by Gauss Seidel method. So system is x plus 7y minus 3z equals to 22. Then 5x minus 2y plus 3z equals to 18. And 2x minus y plus 6z equals to 22. So first of all, you have to check whether the given system is in diagonal form or not. So if you observe, यहाँ पर first equation में x का coefficient सबसे बड़ा होना चाहिए, बट यहाँ पर कोएफिशिएंट ऑफ एक्स इज इक्वल्स टू 1, वाई का 7 है, जेड का कोएफिशिएंट 3 है. सो हियर कोएफिशिएंट ऑफ एक्स इज नॉट लार्जेस्ट इन फर्स्ट इक्वेशन, दैट्स व्हाई दिस सिस्टम इज नॉट इन डायगोनल फॉर्म. सो लेट अस अरेंज इक्वेशंस इन डायगोनल फॉर्म. तो सबसे फर्स्ट इक्वेशन में एक्स का कोएफिशिएंट लार्जेस्ट होना चाहिए. सो इफ यू ऑब्जर्व सेकंड इक्वेशन, इन सेकंड इक्वेशन कोएफिशिएंट ऑफ एक्स इज लार्जेस्ट, so it should be our first equation. अब हम ये वाले equation अगर observe करते हैं तो यहाँ पर y का coefficient सबसे बड़ा है, that's why it comes second. और third equation में already z का coefficient बड़ा है, इसलिए it remain as it is. So in this way we write diagonal system. Afterwards from first equation we write x, from second equation we write y, and then from third write z. Then for first iteration, put y equals to 0, z equals to 0 and find x1. So that we get value of x1, y1 and z1. Second iteration के लिए आप क्या करेंगे? x2 find करने के लिए आप previous दो values use करेंगे, means y1, z1 की value आप यहाँ पर put कर देंगे, so that we get x2. And likewise perform the iteration. And remember, you have to perform minimum 3 iterations. आपको value मतलब गेस करके आनी चाहिए. सर फॉर एग्जांपल इफ आई हैव नंबर 1.49 देन देयर इज डायलेमा वेदर दिस नंबर इज एप्रोक्सीमेटली इक्वल्स टू 1 और वेदर इट इज एप्रोक्सीमेटली इक्वल्स टू 2. सो टू अवॉइड सच अ कंफ्यूजन लेट अस प्रिफर वन मोर इटरेशन.
है. सो अगर ऐसी सिचुएशन आपको दिखती है कि आप गेस नहीं कर पा रहे हैं कि वेदर सॉल्यूशन जो लोएस्ट वैल्यू है वो रहेगा या जो नेक्स्ट वैल्यू है सक्सेसिव वैल्यू है वो रहेगा. सो इन दिस केस बेटर वे यू परफॉर्म वन मोर इटरेशन. तो ये वाला जो क्वेश्चन है इसमें जरूर ये सिचुएशन यहाँ पर आपको दिखेगी. ओके सो मे भी हो सकता है इस क्वेश्चन में आपको चार इटरेशन परफॉर्म करने की भी जरूरत पड़ सकती है. ओके सो केयरफुली आपको पहले तीन इटरेशन परफॉर्म करके देखने में अगर इस टाइप का कंफ्यूजन दिखता है तो आपको एक और इटरेशन परफॉर्म करना होगा. पांचवी इटरेशन किए तो भी कुछ फर्क नहीं गिरेगा क्योंकि ये सारी कैलकुलेशन हम कैलसी पर ही परफॉर्म कर रहे हैं. ओके और अगर आप टेबुलर फॉर्म में लिखते हैं तो और भी आसानी हो जाती है क्योंकि अगर आपको Z3 की वैल्यू निकालनी है तो इसके पीछे की जो दो वैल्यूज है प्रीवियस टू वैल्यूज वी यूज दोस टू प्रीवियस वैल्यूज इन दिस इक्वेशन. ओके तो ये सब चीजें थोड़ी सी आसानी से हो सकती है टेबुलर फॉर्म में. सो प्रीफर दिस टेबुलर फॉर्म. ओके सो आफ्टर परफॉर्मिंग फोर इटरेशंस और फाइव इटरेशंस यू विल गेट द सॉल्यूशन x equals to 1, y equals to minus 2 and z equals to 3. ओके और आपका सॉल्यूशन करेक्ट है या नहीं आप इसे खुद ही वेरीफाई कर सकते हैं. कैसे वेरीफाई करेंगे? अगर आप x, y, z की वैल्यू किसी भी एक इक्वेशन में पुट करेंगे, फॉर एग्जांपल अगर आप फर्स्ट इक्वेशन में ये वैल्यूज अगर पुट करते हैं तो देखिए यहाँ पर x की वैल्यू कितनी है 1, y की वैल्यू माइनस 2 है तो 7 इंटू माइनस 2 आएगा माइनस 14, माइनस 3 इंटू z तो आपको यहाँ पर मिलेगा माइनस 9. सो आफ्टर कैलकुलेशन आपको यहाँ पर आंसर मिलेगा 1 माइनस 14 माइनस 9 इज इक्वल्स टू 22. तो आप खुद ही वेरीफाई कर सकते हैं कि आपका सोल्यूशन करेक्ट है या नहीं क्योंकि यहाँ पर राइट साइड कितनी है 22 और हमें जो आंसर मिला है दैट इज ऑल्सो 22. सो इन दिस वे यू कैन चेक योर आंसर बाय योरसेल्फ. ओके और वेरिफिकेशन की आदत आपको होनी ही चाहिए. अगर आप इतना कुछ कर रहे हैं तो आपको फुल मार्क्स भी मिलने चाहिए. दैट्स व्हाई दिस वेरिफिकेशन इज इम्पॉर्टेंट. अगर आपको लग रहा है कि नहीं अपना सोल्यूशन मैच नहीं हो रहा है सो इन दैट केस यू हैव टू परफॉर्म वन मोर इटरेशन. ठीक है तो ये सब छोटी छोटी चीजें आपको थोड़ी सी याद रखनी होगी. सो विद दिस मैं गॉस सीडल मेथड यहाँ पर स्टॉप करूंगी. अपना जो अगला वीडियो लेक्चर रहेगा उसमें मैं आपको सॉल्यूशंस मतलब साइमल्टेनियस इक्वेशन सॉल्व करने की सेकंड मेथड एक्सप्लेन करूंगी दैट इज रिलैक्सेशन मेथड. सो विद दिस आई स्टॉप हियर and thank you very much for watching my video lecture. So we stop here.